नमस्कार मित्रांनो टी व्ही मराठी चॅनलमध्ये आपले स्वागत आहे आजच्या खास बातम्यांची तुमची ओळख करून देण्यापूर्वी आमच्या चॅनलला सबस्क्राईब करा लाईक करा आणि शेअर करा आजची बातमी सरकारी खात्याच्या मोठ्या निष्काळजीपणाची आहे अचलपूर तालुक्यातील ग्राम नयाखेडा ते वडगाव फत्तेपूर या रस्त्याचे डांबरीकरणाचे काम चालू आहे मात्र चालू असलेल्या काम निष्कृष्ट दर्जाचे असल्याचे दिसत आहे त्यामुळे तेथील ग्रामस्थ संबंधित कामावर पोहोचले व त्यांनी संबंधित ठेकेदारला काम व्यवस्थित करा कोणत्याही निधीतून आहे व त्या संबंधित कामाच्या कॉन्ट्रॅक्ट किती रुपयाच्या तसेच कामाचे अंदाजपत्रक मागितले परंतु संबंधित ठेकेदार यांनी कुठल्याही माहिती न देता उल्लट गावकरांशी उद्धवट भाषेत बोलले या संदर्भात काम बंद करण्यासाठी गावकऱ्यांनी तिथे धाव घेतली परंतु काम बंद केले नाही उलट निष्कृष्ट दर्जाचे काम होत असल्याचे मायाखेडा येथील गामवासी ग्रामवासी यांनी दाखविले अशाच प्रकाश डांबेकरांचे काम होत असताना दिसत आहे मात्र बांधकाम विभागाचे अधिकारी आपल्या मलिदा घेऊन याची पाठराखण करत आहे का ऐसे प्रश्न चिन्ह निर्माण होते बगू या गाँवकार प्रतिक्रिया का है नायक खड़ा जो हमारा ये रोड है जामड़े से वड़गांव वाला ये कई दिन से गिट्टी रोड था बड़े मुश्किल से ये रोड हो रहा है पहले से हम गड्ढे गुड्ढे से जाने वाले आते जाते हम परेशान हैं उसके बाद में ये रोड हो रहा है आज देखो ये देख रहे हैं पर नीचे कि पूरा इसमें डांबर पूरा मट्टी के ऊपर डाल दिया है अरे ये ज्यादा ज्यादा एक महीना भी नहीं टिकेगा और हम ठेकेदार को पूछ रहे हैं तो आप वो आपके जो होता है वो कर लो ऐसे वो बोल रहे हैं और वो इंजीनियर का नंबर नहीं दे रहे हैं ना कुछ नहीं दे रहे हैं वो इसलिए इसके जल्द से जल्द चौकसी होने को होना ये काम की और जो भी इस पर ठेकेदार है उसको डबल से ये काम करने का प्रयास करें अभी जैसा हमारे ग्राम के सरपंच साहब ने अभी बताया आप हमें कि इस तरह का जो ये रास्ता का जो कार्य चल रहा है और अभी खुशाल जी गायन इन इन्होंने भी बताया हमें कल इन लोग खुशाल जी गायन ने वहाँ ठेकेदार से बात की तो उनका थोड़ा बात करने का तरीका तरिक, थोड़ा अलग ही प्रभाव का था कि जैसा अलग तरीके से कि जो आपसे जो होता है वो कर ले ऐसा खुशाल जी से बात हुई और आज हम सरपंच और सभी लोग आज आए ठेकेदार से बात की सभी लोगों को ये काम देखकर हम यहाँ तक पहुँचें कि जैसा ये काम देख सकते हैं आप जैसा एक गाँव के जरिए से ऐसा उखड़ रहा है मेरा मिट्टी मिट्टी ही मिट्टी है इसमें ऐसी प्रशासन से हमारी विनंती है सभी लोगों यार। ग्राम की यार ग्रामवासियों की कि रास्ता अच्छा हो इस पर प्रशासन कुछ कार्रवाई करे धन्यवाद हम ग्राम पंचायत उपाध्य के अंतर्गत मौजा जामड़ा में वड़गांव से जामड़ा का जो डामर रोड का काम चालू है वहाँ पर हम यहाँ पर देखने आए तो आप देख सकेंगे आप देख सकेंगे किस तरह से निकुष्ट दर्जा का काम हो रहा है यहाँ पर कम से कम मिट्टी भी नहीं निकाली है और डामर डाला हुआ है तो आप देख सकते कि ये रोड कैसे टिकेगा अभी सवाल ये है कि हमारे काश्तकार यहाँ से कई लोगों का संतरा का बगीचा है जो बड़े मुसीबत से माल निकालते हैं बड़े मुश्किल से ये रास्ता हो रहा है और ठेकेदार अपने मनमानी से अब अप शासन अपने मनमानी से ये काम किसी को ना बताते हुए कौन से डिपार्टमेंट काम कर रहा है कौन सा योजना से काम हो रहा है ना गांव में किसी को जानकारी देते हुए ये काम कर रहे हैं और ये पूरे दुढ़ने के ऊपर डामर डाला हुआ है तो हमारा ये सवाल है कि ये रोड टिकेगा और टिकेगा तो कितने दिन टिकेगा और इसके पहले भी काम हुआ है छः महीने में रास्ता तो खत्म हो गया है और अभी भी ये रास्ते की ज़्यादा से ज़्यादा आयु छः महीने के ऊपर नहीं है तो हम ये वीडियो के माध्यम से सरकार को ये बताना चाहते हैं कि ये रास्ता का आप एक चौकशी लगाए और जो भी कंत्राटीदार आहे जो ठेकेदार आहे ये काम को अच्छे से और कर सके ऐसी हम सरकार से विनंती करते राम शनिवारी ग्राम न्यायकेटा पंचायत समिती निधीमधून रोडांचं काम, काम, काम आलेला होता न्यायकेटा ते वडगाव फत्येपूर रोड तर आलं आणि काम पण झालं पण काही एकदम नीच पडदा नीच तरीकेचं आपण पाहू शकता की पूर्ण माती आणि सगळं धूळच टाकलेली आहे ठेकेदारांसोबतसुद्धा बोललं तर त्यांनी तुम्हाला ज्यांना जो होते मंजे ते करून टाका म्हणजे कोणत्या निधीतून आलं हे सांगायला तयार नाही इस्टिमेट दाखवायला तयार ठेकेदारांना एवढी हिंमत आणि एवढी ताकद तुटून येते हे आमच्या लक्षात यायला तयार नाही तर माझी शासनाला एकच विनंती आहे की यांच्यावर थोडं लक्ष द्यावं